देखें ये अगर उनके आप আপনি যদি তাদের জায়গায় দাঁড়িয়ে দেখেন তাহলে ছাব্বিশ রানে ছয় উইকেট হারানোর পরও তারা ম্যাচে ফিরেছে আপনি যদি প্রথমে খেয়াল করেন আমরা তাদের পাঁচজনকে আউট করেছিলাম তখনও আমরা দুশো চল্লিশ রানে এগিয়েছিলাম সেখান থেকেও তারা ম্যাচে ফিরে এসেছে বাংলাদেশকে অবশ্যই কৃতিত্ব দিতে হবে কিন্তু আমাদেরও অনেক ভুল ছিল ছিলেজিং লাল বলের ক্রিকেটে বাস্তবতাটাই এমন আপনি বাংলাদেশকে পছন্দ নাও করতে পারেন কিন্তু তাদের ব্যাটিংয়ের দিকে তাকালে দেখবেন তাদের তিনজন ব্যাটার আছে যারা আশিটা করে টেস্ট খেলে ফেলেছে লিটন দাস মেহেদি হাসান মিরাজও চল্লিশটার মতো করে টেস্ট খেলে ফেলেছে আমাদের দশ মাসের একটা বিরতি ছিল এটা হওয়া উচিত না আমাদের দায়িত্ব হচ্ছে কিভাবে আমরা এটাকে সামনে এগিয়ে নিয়ে যাব তো ইয়ে আমারই রেসপন্সিবিলিটি কেসে আগে লেগে চলে कहाँ आपको वो प्लेयर मिल सकता है फ्लेक्सिबल रहने के करंट फॉर्म বর্তমান ফর্ম হিসেবে মনে হয় আমার কাছে এই খেলোয়াড়রাই আছে আমিও সেটাই বলছিলাম যে এবার আমরা লাল বলের ক্রিকেটও খেলিনি আমাদের কাছে এমন একটা স্কোয়াড ছিল যাদের আমরা অস্ট্রেলিয়া নিয়ে গিয়েছিলাম এবং পাকিস্তানের ঘরোয়া ক্রিকেটে সাফল্য পেয়েছিল এখন যদি লাল বলের ক্রিকেটের মৌসুম চলতো তাহলে আমরা আরামে একটা পলিসি ক্রিয়েট করতে পারতাম তখন আমরা বলতে পারতাম তার ফর্ম নেই প্রথম শ্রেণীর ক্রিকেট খেলা দরকার আমরা তাদেরই খেলিয়েছি যাদের মনে হয়েছে তারা এই কন্ডিশনে আমাদের জন্য রান করতে পারবে इन टर्म्स ऑफ फिटनेस चाहे वो मैंटल हो चाहे वो फिज़िकल हो वो चार और पाँच दिन की होती है और आई थिंक हमने काफ़ी बार इस सीरीज़ में दिखाया है कि वो एक चीज़ है um, जिसपे हमें काम करना होगा इस पर कोई फैक्ट नहीं है वो कैसे करेंगे आई um, थिंक एक चीज़ एक चीज़ हमें एक्सेप्ट करनी होगी um, जब हम दस महीने बाद टेस्ट मैचेस खेलेंगे बीच में रेड बॉल क्रिकेट नहीं होगी आई um, थिंक उन चीज़ों पे हमें काम करना होगा पर्सनली इंडिविजुअली जो भी लड़कों की फ़िटनेस है देखें ये तो अगर उनके आप आ, अपने आप को उनके पाँव में रख के देखें तो छब्बीस से छः पे वो मैच में वापस आए हैं या जो पहला मैच था जिसमें हमारी टू टू फोटी की लीड थी जब हमने उनके पाँच आउट कर दिए थे वहाँ से वो वापस आए हैं तो अपोजिशन को क्रेडिट जरूर देना चाहिए लेकिन देखें हमारी गलती हमारे सामने हमारे लिए बहुत इंकरेजिंग साइंस हैं लेकिन लेकिन देखें रेड बॉल की रियलिटी ये होगी हम बांग्लादेश को नहीं देख सकते अगर आप बांग्लादेश को भी देख रहे हैं तो अगर मैं आपको उनकी बैटिंग लाइनअप भी गिनवा दूं उनके तीन तीन ऐसे प्लेयर हैं जो 80 80 टेस्ट मैचेस खेले हुए हैं आम, उनके लेतन दास मेहदी फोटी फोर्टी और आती है जिसमें ब्रेक्स जो है ना टेन मंथ्स के आ, नहीं आने चाहिए तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इसको कैसे आगे लेके चलें इन टर्म्स ऑफ फिटनेस चाहे वो मैंटल हो चाहे वो फिजिकल हो वो चार और पाँच दिन की होती है और आई थिंक हमने काफ़ी बार इस सीरीज़ में दिखाया है कि वो एक चीज़ है जिसपे हमें काम करना होगा इस पर कोई फैक्ट नहीं है वो कैसे करेंगे आई थिंक एक चीज़ एक चीज़ हमें एक्सेप्ट करनी होगी जब हम 10 महीने बाद टेस्ट मैचेस खेलेंगे बीच में रेड बॉल क्रिकेट नहीं होगी आई थिंक उन चीज़ों पे हमें काम करना होगा पर्सनली इंडिविजुअली जो भी लड़कों की फ़िटनेस है